किरे दोस्त, कैसे तुम बारिश के मौसम में कैसे तो मार छाता लेके तरह से मस्ती कर रे? क्या करे तो बारिश इतना हो रहा है, छूट नहीं रहा है बारिश। हाँ देख सकते हैं, हमरो भी छाता है। हम झोंकले वो आ रहा है गाड़िया तो। यही है बाबू मेरा गांव, कोई बोलते रे।